दोस्तों देखो, इस छोटी बच्ची को भूख लग रही होती है कि तभी इस बच्ची को खराब लीची पड़ी हुई मिलती है। ये बच्ची इस लीची को उठाकर खाने ही वाली होती है कि तभी इसकी मम्मी आ जाती है और इसे रोक लेती है। फिर इसकी मम्मी के दिमाग में एक कमाल का आइडिया आता है। ये इस खराब लीची को जमीन में गाड़ देती है, फिर इसके ऊपर से पानी भी डाल देती है और दोनों वहीं बैठकर इंतजार करने लगते हैं। अब जब तक ये दोनों इंतजार कर रहे हैं तब तक आप बताओ, आपको दूध पसंद है या दारू? कमेंट में बताओ। और जिसे दूध पसंद है वो इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर से करे। थोड़ी देर बाद इस जगह बहुत सारी लीची उगाती है। ये सब देखकर ये दोनों बहुत खुश हो जाते हैं। फिर वहीं बैठकर ये दोनों मजे से लीची खाने लगते हैं।